आज सैटरडे है और मैं जा रहा हूँ मार्केट कुछ चीज़ें परचेस करनी है और ये जो मार्केट जहाँ मैं जा रहा हूँ इसको साउथ एशिया की वन ऑफ़ द बिगेस्ट मार्केट कहा जाता है कुछ लोग यहाँ के लोग इसको सबसे बड़ी मार्केट भी कहते हैं पूरे साउथ एशिया की और अभी सुबह के सात बज रहे हैं आज इतना रश नहीं है जकार्ता में उसकी वजह यह है कि आज सैटरडे है सैटरडे संडे यहाँ ऑफ होता है तो ज़्यादा रश नहीं है नहीं तो ये जो जगह आपको नज़र आ रही है वो सारी ब्लॉक होती है आज बहुत ही ख़ूबसूरत दिन है बस फिल्पी नहीं है और ये चकारता का लगने का अगर मैं देश में आऊँ तो ये जगह बिल्कुल पैक होती है और जो एक किलोमीटर का रास्ता भी है दो तो तो है यहां पे बोलते हैं बतनपुर मैंने ट्राई किया हुआ है ट्राई किया यहाँ पे आने के बाद और ये बहुत ही मतलब जबरदस्त का टेस्ट होता है और यहाँ पे काफ़ी पॉपुलर है ये बहुत खूबसूरत चीज़ा और अभी मैं आया हूँ यहाँ पे इंडो मार्ट ये यहाँ की एक मशहूर चेन है और ये आप इसको सुपर स्टोर जनरल स्टोर भी कह सकते हैं और यहाँ से मैंने लेने हैं कार्ड, यहाँ पे गैस सिलेंडर भी अवेलेबल हैं पानी भी अवेलेबल है ड्रिंक्स चिप्स आधार ऑफ थिंग्स ओके ये है मार्ट और ये आपको तो चक्राफा में हर जगह मिल जाएगा 100 मीटर के अंदर भी दो तीन होंगे ये पैंपर्स पड़े हैं ये बच्चों की फूड पड़ी है ये पानी की बोतलें हैं यहाँ पे ये पैनाडॉल और जो फर्स्ट एड की जो होती हैं अद्वियात ये पड़ी हैं ड्रिंक्स हैं यहाँ पे ठीक है पल्ट्रीज हो गई ब्रश ये यहाँ के जो हो गए सॉफ्टवेयर सॉफ्टनर जो कपड़ों कप्र, के अंदर इस्तेमाल होते हैं टिशू पेपर मतलब जो जरूरत ज़रूरत या तो जिंदगी की कॉमन चीज़ें हैं वो यहाँ यहाँ पे आपको इंस्टेंटली आराम से मिल जाती हैं ड्रिंक्स हैं दूध है चाय है कॉफ़ी है आइसक्रीम है जो हमारा एक छोटी शॉप होती है शॉप को यहाँ पे टोपो बोलते हैं टोपो और इनकी एक वेबसाइट भी है ऑनलाइन बड़ी मशहूर टोकोपीडिया के नाम से ये इनकी शुगर है और अब मैं कार्ड लेने जा रहा हूँ ट्रेन का जो बस पर भी चलेगा कार्ड के बारे में मैं आपको बता देता हूँ जो इनका कार्ड होता है वो बस में चलता है ट्रेन पे चलता है उसके अलावा वो आप उससे क्या कह कहते हैं फ्यूल भरवा सकते हैं वो ई कार्ड है ई वॉलेट है एक तरह का आपका और ये देखें यहाँ पे लाइन बनाने की आदत है अभी लोगों में ये लाइन बना के खड़े हैं सारे अपनी गाड़ी का इंतज़ार हैं कोई दरमियान नहीं की रहा कोई ये नहीं कह रहा कि भाई मुझे जल्दी है मुझे ये है मैं फ्लाना हूँ मैंाना हूँ मैं इतनी बड़ी गाड़ी में आया हूँ तो मैंने तो कॉल सब तीन से अपनी लाइन में चले अब मैं कार खरीदता हूँ उसके बाद आपको तो कार के बारे में इंफॉर्मेश ओके गाइज okay, अब हम जा रहे हैं मेट्रो यूज़ करने मैंने कार ले लिया है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड इंडोनेशियन रुपया का मुझे मिला है और उसमें मैंने फिफ्टी थाउजेंड रुपया का लोड करवाया है और अब हम मेट्रो की तरफ जा रहे हैं मेट्रो आप थोड़ा सा मैं आपको दिखा दूँ ज़ यहाँ पे जो है वो मस्ट करनी है वो ये है कि हमें मास्क पहनना पड़ेगा यहाँ पे अभी भी मास्क की पाबंदी चलती है कुछ जगहों पे पब्लिक प्लेसेस पे यहाँ का मेट्रो है आज दो है खाली है आर्टिफिशल इंटेलिजेंट और हैंडी कैप्टिकल लोगों ने बनाया हुआ इंटेलिजेंट असिस्टेंट मेरी पाए एआई और तो बोल रहा है एक्सक्लोवे कर एस्केलेटर सॉरी कार्ड भी यहाँ से रिचार्ज कर सकते हैं यहाँ पे आप अपना कार्ड रखेंगे उसको रिचार्ज करेंगे और यहाँ से रसीद आ जाएगी ये यह किसी ने यहाँ पर रसीद छोड़ी हुई है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है ये सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे इंग्लिश में भी लिखी हुई है और यहाँ से आप अपने बैंक नोट्स डालेंगे और यहाँ से आप टिकेट आ सकते हैं अगर आपने कार्ड खरीदना है तो यहाँ से आप कार्ड भी खरीद सकते हैं टिकट की इंफॉर्मेशन भी ले सकते हैं और बहुत तो चीजें ले सकते हैं तो यहाँ से मैं एंटर हुआ हूँ यहाँ से बाहर जाने का रास्ता है इसी तरीके से ये कार्ड मैंने लिया था ये मनी कार्ड है मंदड़ी इज अ बैंक नेम और अगर आपने रास्ते समझने हैं मैप तो ये रास्ते हैं कि ये अगर हम इधर जाएंगे तो इस स्टेशन पे है इस स्टेशन से अब हम ऊपर जा रहे हैं नेक्स्ट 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 ये लास्ट स्टेशन है यहाँ पे खड़े होगा और जो ट्रेन से निकलेंगे वो यहाँ पे और सीटिंग अरेंजमेंट भी है ये काफ़ी कुछ जो तो है पाकिस्तान इंडिया सॉरी चाइनीज़ मेट्रो की तरह है पाकिस्तानी भी चाइनीज़ ने बनाया है और ये पूरा मैप है यहाँ पर इससे डिटेल वीडियो बनानी पड़ेगी आप उनको तो समझाने जाने के लिए एयरपोर्ट से भी आप मेट्रो ले सकते हैं आ, मैंने तो टैक्सी ली थी एयरपोर्ट से क्योंकि मैं बहुत थका हुआ था बहुत लंबा ट्रैवल किया था बीस घंटे का ले ऑफ था उसके बाद तो मेरी हिम्मत नहीं थी कि मैं मेट्रो के ऊपर जाना अपना सामान उठा दूँ तो फिर मैंने टैक्सी ली थी अभी जैसे ही ट्रेन आती है तो आई शो यू इनशाला आ रहा है कि नहीं आ रहा एक पहाड़ है और बोलकैनो वो, बोलकैनो टाइप का कुछ लग रहा है और यहाँ से का शहर तो देख सकते हैं बहुत अच्छा व्यू आ रहा है जकार्ता के जो वेदर है मतलब यहाँ पे सूरज इतना तेज नहीं होता लेकिन यहाँ पे ह्यूमिडिटी है हम जैसे लोग जो लाहौर मुल्तान फैसलाबाद गर्म इलाक़ों में रहते हैं तो यहाँ की गर्मी ज़्यादा महसूस नहीं होती हमारा हमारी बॉडी अक्सर स्वेट कर रही होती है उस तरीके से गर्मी महसूस नहीं होती कि भाई रहा नहीं जा रहा ह्यूमिडिटी की वजह से स्वेटिंग होती है और मतलब कि हम लोग यहाँ पर इज़िली सर्वाइव कर सकते हैं लेकिन इन लोगों को इतनी शदीर की तरफ स्वेटिंग होती है ना पूछें अच्छा अब ट्रेन आ रही है मैं आपको ट्रेन दिखाता हूँ के अंदर मास्क कंपल्सरी है अच्छा ये जो ट्रेन आई है ये दूसरे प्लेटफॉर्म पे आई है हमारी ट्रेन अभी तक नहीं आई जो है ना अनाउंसमेंट भाषा लैंग्वेज में भी होगी और इंग्लिश लैंग्वेज में भी होगी तो ज़्यादा परेशानी की ज़रूरत नहीं है और ये हर वक्त बता रहा है कि कौन सा जो डोर है ना वो खुलेगा तो अभी राइट साइड जिसमान तक तो ये अराइविंग स्टेशन ये स्टेशन पे और ये ग्राम स्टेशन है

कई की तरह यहाँ भी एक वेंडिंग मशीन लगी हुई है जहाँ से आप डायरेक्टली जोड़ खरीद सकते हैं तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कंट्री जो है ना अच्छा खासा अमीर है आप इसकी करेंसी पर ना जाया करें और ये चार्जिंग के लिए आप यहाँ से चार्जर ले सकते हैं आ, ये भी एक यहाँ का स्टार्टअप है आ, चार्जर लें और किसी और स्टेशन पर जा जब आपकी मोबाइल वगैरह चार्ज हो जाए तो आप स्टेशन पर जाकर रोक सकते हैं ये एक बहुत एक अमेजिंग चीज़ जो है ना मुझे नज़र आई है यहाँ पे गोल्ड बार वेंडिंग मशीन डायरेक्ट आप पेमेंट कर और यहीं से आपको गोल्ड मिल जाएगा ऐसा दुबई है, में है अबू धाबी में है शारजा में है मैंने तो वहाँ पे देखा है और मैंने किसी और कंट्री में नहीं देखा और सेकेंड तो कंट्री है जहाँ पर मैं ये देख रहा हूँ ऐसी वेंडिंग मशीन लगी हुई है ये साइन आप देख रहे हैं कि कोविड के दिनों की यादें हैं कि यहाँ पे आपने खड़े होना एक बंदे ने फिर ये दो स्टेप छोड़ के अगला जो साइन है वो तीसरे स्टेप के ऊपर है ड्यूरिंग कोविड इसके ऊपर बड़ा सख्ती से होता था यहाँ पे। अब ये इसमें इस मामले में थोड़ी सी जो है ना लीनियंसी आ गई है बल्कि बहुत ज़्यादा लीनियंसी आ गई है लेकिन माफ अभी तक है ये इलाका जो है ये सेंट्रल जकार्ता कहलाता है और जिस मार्केट में हम जा रहे हैं ये साउथ एशिया की सबसे बड़ी मार्केट है और इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ इस मार्केट का नाम है पसार ताना आबा पसार बोलते हैं मार्केट को पासार तना अबा रेड सोयल मार्केट ये 1775 के अंदर बनी थी यहाँ पे जो डच का डच वालों ने आपको पता होगा अगर नहीं पता तो मैं आपको बताता हूँ कि ये कॉलोनी रही है डच की और ब्रिटिशर्स और डच यहाँ पे अक्सर लड़ते रहे हैं अपनी सुप्रेमेसी कायम करने के लिए